इसमें 10 किलो, 8.5 किलो फुली रेंज मिल जाएगी आपको, 8 किलो, और सबसे बेसिक जो आएगा अपना 7 किलो से रेंज स्टार्ट हो जाती है। अब इसमें हम बात करें बेसिक मॉडल की, तो बेसिक मॉडल में जो होता है ना, सिंपल पल्सेटर के साथ होता है ये मॉडल। इसमें अपना 15 मिनट का वॉश टाइम मिलेगा आपको। आप इसमें कपड़े धो सकते हैं, खंगाल सकते हैं, एंड सुखाने के लिए आपको 5 मिनट का स्पिन टाइमर मिल जाता है। 5 मिनट स्पिन टाइमर और 15 मिनट वॉश टाइमर। किस तरह की स्पीड यूज़ करना चाहते हैं, जेंटल, नॉर्मल, स्ट्रॉन्ग,